लोमड़ी भागते हुए कुत्ते को। लोमड़ी भागकर बिल में घुस जाती है, तभी वहाँ पर ढेर सारे शिकारी कुत्ते पहुँच जाते हैं और लोमड़ी को बाहर निकालने के लिए छोटे कुत्ते को पटाखा थमाकर अंदर भेजते हैं। पर शातिर लोमड़ी के मन में पटाखा देखकर खुरापाती आइडिया आ जाता है, तो वो जलते हुए पटाखे को हड्डी में भरकर छोटे कुत्ते को थमा देती है और जैसे ही वो छोटा कुत्ता हड्डी लेकर बाहर निकलता है, इन चारों कुत्तों में से एक कुत्ता हड्डी निगल जाता है और बाकी लड़ते रह जाते हैं। जब वो छोटा कुत्ता बारी बारी से पूछता है हड्डी किसने खाया, तो 3 कुत्ते न करके निकल जाते हैं। पर इस कुत्ते के मुंह में हड्डी भरी हुई थी, फिर भी ये ना कर रहा था। लेकिन तभी देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। अब ये शिकारी कुत्ते एक बड़ा सा पटाखा धराकर लोमड़ी के बिल में ठूसते हैं और अपनी कान बंद कर लेते हैं। लेकिन तभी